हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का हमारे चैनल टेक एंड रॉक में। तो आज हमारे पास ये इन्फिनिक्स का एक फ़ोन आया हुआ है जिसका चार्जर पिन खराब है। वैसे चार्जर पिन के लिए वीडियो बनाना जरूरी नहीं है, बट मैं इसमें आपको बताऊंगा परफेक्ट तरीका जिससे आप चार्जर पिन इजी वे में चेंज कर सकते हैं। तो अगर इसको मैं चार्जर के साथ कनेक्ट करता हूँ जिससे कोई भी चार्जिंग शो नहीं करेगा, मतलब शो करता भी है तो थोड़ा थोड़ा ये ब्लिंक करता है, लेकिन इसका जो है छोड़ रहा है, मतलब नीचे से अंदर से जो है इसका कनेक्टर वो ख़राब हो चुका है। तो सिंपल है, सबसे पहले इसको हम लोग डिसअसेंबल चेक करें कि चार्जर पिन में वोल्टेज आ रहा है या नहीं। इसके बाद ही आप चार्जर पिन चेंज करें। ये बहुत बार जब प्रॉब्लम हमारे बोर्ड से होती है बट हम लोग चार्जर पिन चेंज कर देते हैं, तो वैसा नहीं करना है, सट्टाबाजी में काम नहीं करना है। हम लोग को अच्छा से इसको बोर्ड को पहले चेक करना है, उसके बाद करना है। सबसे पहले देख सकते हैं, मैं यहाँ पे इसको केबल से कनेक्ट करता हूँ। केबल से कनेक्ट करने के बाद मैं इसको होल्ड करता हूँ केबल से। इसको अब मैं पावर सप्लाई इसको मल्टीमीटर से मैं चेक करूँगा। मल्टीमीटर से सामने रखता हूँ इस तरह। DC 20 वोल्ट पे सेट है मल्टीमीटर, और यहाँ पर मैं इसको चेक करूँगा। तो मैंने यहाँ लगाया तो यहाँ पे एक्यूरेट वोल्टेज नहीं आ रहा है, वोल्टेज कम ज़्यादा हो रहा है। तो वोल्टेज यहाँ पे एक्यूरेट नहीं है, यानी हमारा चार्जर पिन जो है डैमेज है। बहुत बार होता है यहाँ वोल्टेज आता है बट हमें मदरबोर्ड में वोल्टेज नहीं मिलता, तो उस समय कुछ और प्रॉब्लम होता है, फ्लेक्स चेक करना पड़ता है। बट यहाँ पर डायरेक्ट हमें जो है हमारे चार्जर पिन को रिप्लेस करना है, क्योंकि उसमें जो है वोल्टेज देख सकते हैं, वोल्टेज अभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा है। ये छोड़ूंगा, फिर देखिए वोल्टेज चला गया। ये जो हमारा वोल्टेज स्टेबल नहीं रह पा रहा है, यानी हमारे कनेक्टर में प्रॉब्लम है। तो सिंपल में हम लोग कनेक्टर चेंज कर देते हैं। जल्दी से कनेक्टर चेंज करते हैं। छोटी छोटी टिप्स है जिसको आपको फॉलो करने पड़ते हैं, जिससे आपको जो है कोई भी काम प्रॉपर इजी वे में हो जाता है और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती। क्योंकि अगर आपका चार्जर पिन ख़राब नहीं रहा और चार्जर पिन आप चेंज करते रहिएगा, तभी आपको प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा और चार्जर पिन भी वेस्ट हो जाएगा। तो सिंपल से हम लोग कोई काम किस तरह किया जाता है सिस्टमेटिक वे में हम लोग काम करने की कोशिश करेंगे। देख सकते हैं, मैं इसको पीसीबी को इसको इस तरह होल्ड कर लेता हूँ। इसको मैं इस तरह ढक भी ज़रा साइड का और होल्ड भी होता है। तो यहाँ पे मैं DC पावर सप्लाई को 350 में सेट करूँगा, क्योंकि कंपनी का जो लेड है वो हाई टेम्परेचर में मेल्ट होता है। और एयर को मैं यहाँ पे 3 पे सेट करूँगा। और फ्लक्स हमेशा बेस्ट क्वालिटी का यूज़ करें ताकि आपका तुरंत डिसोल्ड हो जाए। अगर आप फ्लक्स बेस्ट क्वालिटी का यूज़ नहीं करेंगे तो आप कितना भी हीट बढ़ाते रहिएगा बट जल्दी से खुलेगा नहीं। अब फ्लक्स अगर आप अच्छा यूज़ करते हैं तो कम हीट में भी आपका जो है जल्दी से ये जो कोई भी कनेक्टर जो है कोई भी IC है होता जाता है। तो फ्लक्स हमेशा अच्छा यूज़ करें। फिर तो हमने फ्लक्स जो यहाँ लगा दिया। सिंपल से हम लोग SMD खोलेंगे। SMD से हम लोग हीट करेंगे इसके ऊपर। हीट हम लोग इसको हिलाते हुए करेंगे। ये जब कभी भी कोई भी IC उतारे या फिर कुछ भी करे तो हमेशा हीट को जो है स्टेबल थोड़ा सा हिलाते हुए करें, ताकि आपको जो कोई पीसी में डैमेज ना हो। अगर आप एक जगह हीट रखिएगा तो कहीं ना कहीं कुछ बोर्ड वोड या कुछ भी जल सकता है। तो आप इसको जो हल्का सा हिलाते हुए हीट करें। तो इस तरह हमारा जो है उतर चुका है। उतरने के बाद क्या करना है, सिंपली इसको आपके पास जो भी पुराना लेड है जो भी आपके पास पुराना लेड है उसको यूज़ करें, यानी और उसको सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा लगा दें। लगाने का रीज़न ये है ताकि आपका जो है ये जो आपका जो कंपनी का लेड है उससे वो रिप्लेस हो जाए, आपका न्यू वाला जो लेड जो है इस पर लग जाए। उसका रीज़न ये है, अगर आप पुराना लेड पे काम कीजिएगा तो आपको हीट ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा। अगर इसमें आप अपने जो भी आप यूज़ करते हैं लेड, यानी ये इसका बात कर रहा हूँ लेड मतलब,
जो ये पीपीडी यूज़ करते हैं उसको यूज़ कर लें, उसका टेम्परेचर जो है लो होता है। तो अब सिंपल सा मैं इसको मैं ऐसा हटाया तो उसका काम हो गया। जल्दी से मैं इसको देख सकते हैं हमारे पास ये सेम टू सेम पिन तो नहीं है, बट अलग अलग टाइप्स के पिन है। तो ज़रूरी नहीं कि आपको सेम टू सेम पिन ही लगाना हो, आप कोई भी एक अलग से पिन जो है वो लगा सकते हैं। तो जैसे दोनों 3 टाइप्स के पिन है, तीनों पे आपको पिन में देखना क्या, जब भी पिन आप चेंज करें तो पिन में अगर आपको सेम टू सेम पिन ना मिले तो पिन में क्या देखना पड़ता है, हमें देखना पड़ता है कि ये पिन का जो ये जो इसका देख सकते हैं ये इंटर करने वाला एरिया है, ये किस साइड से है, ये नीचे से बना है या ऊपर से बना है। अगर आपका ये पिन है इस टाइप का डिज़ाइन नहीं दिख रहा है, अगर आपको पिन का जो कोई और पिन आपके पास इसका मुंह इसी तरह सेम टू सेम इसका जो है फेस बना हुआ है, तो आप उस पिन को इसमें लगा सकते हैं। जैसे हमारे पास जो है ये पिन सेम टू सेम पिन तो नहीं है, बट ये 3 टाइप्स के पिन है। तो बड़ा छोटा देख कर जो सही लगेगा मैं लगाऊंगा। तो मैंने इसको निकालता हूँ। देखिए इसका भी इंटर करने का जो मुँह देखिए ये भी सेम है, नीचे का तरफ ही है, इसका भी देखिए ये भी सेम है। यही जो पिन में है आपको सेम देखना पड़ता है, तब भी आप सप्लीमेंट्री पिन कोई भी लगा सकते हैं अपने मन से कोई। अब देखिए ये बोर्ड में फिटिंग हो रहा है, नहीं बोर्ड में फिट होता है इसी पिन को हम लोग लगा देंगे। इससे तो हमारा बोर्ड में ये पिन अच्छी तरीके से फिट हो गया। अब ये बोर्ड में अच्छी तरह से फिट हो गया, इसको मैं इस तरह लगा चेक करता हूँ। ये बोर्ड हमारा फिट हो गया। पुराना पिन को एक बार देख लेता हूँ लगा के मैं, तो इसको भी लगा के बार चेक करता हूँ। देख सकते हैं ये भी इतना उठा हुआ है, ये भी आपका जो है इतना ही उठा हुआ है, तो ये पिन हमारा लग सकता है। ये दोनों पिनों की जरूरत नहीं है, हमारा ये पिन से ही हमारा काम हो चुका है। तो सिंपली हम इसको अब डिसोल्ड करेंगे। डिसोल्ड करने का सबसे पहला काम आपका है, इस जो पिन को है इसमें भी आपको सेम पीपीडी लगाना पड़ेगा, ताकि आपका सोल्डरिंग करते समय इजी वे में आपका जो पिन इसमें लग पाए, दोनों अच्छे से कनेक्ट हो पाए। तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे इसको हल्का सा पेस्ट लगा रहा हूँ इसके ऊपर, फ्लक्स पेस्ट। तो उसके बाद सिंपली ये पीपीडी जो है इसमें लगाता हूँ मैं। ये जो आपका रांगा है, इसको हम लोग रांगा बोलते हैं, तो उसको मैं कनेक्ट इसमें लगाता हूँ। और हल्के हल्के जो है सारे जो इसका पिन्स है उस पिन्स में लगाऊंगा। ये पिन जो है सारे इसका पिन्स में, जैसे तो सारे पिन्स में मैं इसको सोल्ड कर दिया हूँ। सारे पिन्स मैंने सोल्ड कर दिया। सोल्ड करने के बाद आपको SMD यूज़ नहीं करना। SMD का यूज़ करते हैं तो आपका जो है पिन ख़राब हो जाता है। तब कब यूज़ कर सकते हैं जब आपके पास पीपीडी जो है इससे भी लो मेल्टिंग पॉइंट का हो। बट SMD में आपका इसका जो लाइफ है वो कम हो जाता है। तो SMD अब यूज़ नहीं करें, सोल्डिंग आने से ही करें, इससे आपका जो है जल्दी हो भी जाएगा काम और कम पेस्ट खर्चा करके हो जाएगा। तो सिंपली मैं इसको अब बोर्ड पे बैठा लिया हूँ। बोर्ड पे बैठाने के बाद अब इसमें थोड़ा सा मैं पीपीटी पेस्ट लगाऊंगा, दोनों साइड पीपीटी पेस्ट। सब जगह पीपीटी पेस्ट लगाने के बाद अब इस तरफ उल्टा करके मैं देखिए इस साइड लगा है, इस साइड ऑटोमेटिक लग गया हमारा। इसी मेथड को फिर से इधर करूँगा, उसके नीचे लाना करूँगा। ट्वेंटी वोल्ट इसे सेट करता हूँ। लाइट जलाता हूँ नेट चार्ज से। देखिए जितना बार चेक करूँगा वोल्टेज जो स्टेबल रहेगा, देख सकते हैं वोल्टेज कम नहीं हो रहा है। ठीक है, वोल्टेज हमारा स्टेबल है 5.2 वोल्ट। ओके, तो हमारा चार्जर पिन लग चुका है। अब इसको हम बोर्ड पे फिटिंग करेंगे। तो अब
इसको मोटर फिटिंग करते हैं। मोटर फिट करने के लिए सारे जितने भी इसके हम लोग कवर्स को रिमूव के लिए सारे कवर्स को लगा देते हैं। और एक और यहाँ पे जो हमारा एंटीना का वायर मशीन था उसको भी मैं लगाया था। एंटीना का जो कनेक्टर था वो टूटा हुआ था। इसको भी मैं सोल्डिंग आयरन के हेल्प से लगाऊंगा।